हेलो एवरीवन। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ लॉजिटेक कीबोर्ड की। ये मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है। इसका मॉडल नंबर है K480 और मैं आज आपको इसके फ़ीचर्स के बारे में बताऊँगी और कैसे इसको कनेक्ट करना है डिवाइस से वो भी बताऊँगी। तो शुरू करते हैं। ये है हमारा कीबोर्ड। इसको पलट कर देखते हैं। यहाँ पर बैटरी डालने की जगह होगी। ये देखिए, इसमें पहले से ही बैटरी इंस्टॉल्ड है। ये इसके साथ ही आई है कीबोर्ड के। ये बटन है, इसको ऑन कर लेते हैं। देखिए, ये ऑन करने से इसमें लाइट भी चल गई है। इसमें देखते हैं, इसमें ये जो बटन है, ये इसके थ्रू हम इस कीबोर्ड को एक ही बार में 3 डिवाइसेस से अलग अलग कनेक्ट कर सकते हैं। तो जिस भी पर्टिकुलर डिवाइस से आप वर्क करना चाहते हैं वो बटन आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा 1 2 3। और यहाँ पर बटन दिया है कनेक्ट करने के लिए। तो आप देखिए, यहाँ पर अगर आपको एंड्रॉयड या विंडोज़ या क्रोम ओएस डिवाइस से कनेक्ट करना है तो ये बटन यूज़ होगा। और अगर आपको आईओएस या मैक ओएस यानी एप्पल डिवाइस से कनेक्ट करना है तो ये वाला बटन यूज़ होगा। और इसमें जो कनेक्ट हम करेंगे वो ब्लूटूथ के थ्रू हम कनेक्ट करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ, ये एक पैनल है जहाँ पे आप अपनी डिवाइस रख सकते हैं, जैसे कि फ़ोन या टैबलेट, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं इस कीबोर्ड के साथ। तो ये एक स्टैंड की तरह आपके काम करेगा। तो इसमें ऑलमोस्ट सारे बटन्स हैं हम जो यूज़ करते हैं। उसके अलावा यहाँ पर होम बटन भी है, बिकॉज़ जो मोबाइल डिवाइसेस हैं उसमें हम लोग होम की भी यूज़ करते हैं, तो उसकी होम की का ऑल्टरनेटिव है। इसमें इन्होंने ये एक मैनुअल काइंड लगाया हुआ है जिसमें शो किया है कि कैसे आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको अपनी डिवाइस से। तो मैं आपको इसे कनेक्ट करके दिखाऊंगी आईपैड से। तो मैं अपने आईपैड में ब्लूटूथ सेटिंग्स ऑन कर लेती हूँ। देखिए, उसके बाद मुझे ये बटन जो कि जिस पे कि आई लिखा है, ये बटन मुझे प्रेस करना है 3 सेकंड तक। और इसके बाद ये देखिए, ये इसमें कीबोर्ड K480 ये डिस्प्ले हो रहा है। तो मैं इस पर क्लिक कर देती हूँ। देखिए, ये मेरे कनेक्टेड डिवाइसेस में शो कर रहा है, तो ये कनेक्ट हो गया है। इसके बाद अब इसमें मैं कोई भी एप्लीकेशन अगर यूज़ करूँगी तो ऑटोमेटिकली कीबोर्ड इसमें कनेक्ट हो जाएगा। ट्राई करते हैं। मैंने इसमें एक नोट्स ऐप खोल लिया है जिसमें हम टाइप करके देख सकते हैं। तो मैं इसको ऐसे रख देती हूँ। तो ट्राई करते हैं अभी। दिस इज एन एक्सटर्नल कीबोर्ड। देखिए, इसमें इसका कीपैड हिडन हो गया है। अगर मैं इसको डिस्कनेक्ट करती हूँ तो आईपैड का कीबोर्ड या कीपैड
स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगा, लेकिन क्योंकि हमने इस एक्सटर्नल कीबोर्ड से कनेक्ट किया हुआ है तो इसलिए इसका खुद का कीपैड हिडन है। तो ये तो हमने आईपैड से कनेक्ट किया था, तो क्योंकि आप देख सकते हैं इस बटन का पॉइंट 3 की तरफ है, तो इसका मतलब कि 3 पर हमारा आईपैड कनेक्टेड है। ऐसे ही अगर आपको कि कोई और डिवाइस कनेक्ट करनी है तो हमें इस बटन को पहले घुमाना पड़ेगा ऐसे। तो अगर मैं इसे 2 पे रख कर अभी कोई एंड्रॉयड डिवाइस या अपना लैपटॉप कुछ कनेक्ट करती हूँ, तो जब भी मैं इसको 2 पर करूँगी तो ये कीबोर्ड उससे कनेक्ट हो जाएगा। अगर मैं फिर से आईपैड से कनेक्ट करना चाहती हूँ तो मुझे इसे 3 पे करना पड़ेगा। तो iOS डिवाइसेस से कनेक्ट करने के लिए हमें आई प्रेस करना है। सेम वे में अगर हमें एंड्रॉयड या विंडोज़ डिवाइस से कनेक्ट करना है तो हमें ये बटन यूज़ करना पड़ेगा जिस पे लिखा है PC। और अगर आपको यूज़ नहीं करना है तो इसको ऑफ़ करने के लिए हम फिर से बैक बटन पे जा सकते हैं, और ये ऐसा करने से अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको ये ग्रीन कलर दिखाई देगा, जिसका मतलब है कि ये डिवाइस ऑन है। और इसको बटन को स्लाइड कर देंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, और ये देखिए ये अभी रेड कलर शो कर रहा है, तो ऐसे ये ऑफ हो गया है। तो ये काफ़ी हैंडी है, बट इसका एक ही थोड़ा ड्रॉबैक है कि ये अपने साइज़ से काफ़ी हैवी है। नॉर्मली इस साइज़ का कोई भी चीज़ होती है तो वो इतनी हैवी देखने में, ये जितना नहीं लग रहा है ये उससे थोड़ा सा ज़्यादा हैवी है, बट ठीक है, मैनेजेबल है। पर मुझे इसका साइज़ काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी हैंडी है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं है। मीन्स आपको टाइप करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और इतना भी बड़ा नहीं है कि मोबाइल डिवाइसेस के हिसाब से बहुत ज़्यादा साइज़ इसका बड़ा हो तो आपको कैरी करने में प्रॉब्लम हो। आप इसको आराम से अपने लैपटॉप बैग में कैरी कर सकते हैं, अपने टैबलेट के साथ या मोबाइल फ़ोन के साथ आप इसको बैग में लेके जा सकते हैं। और it is worth it. I think if you want to buy a separate keyboard for your mobile devices, then you can go for it. I like this product and I hope you also liked. And if you like my video, please like it and share with your friends if they are looking for buying any keyboard like this. And thank you. Wait for my next video. Bye bye.